हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो ले बोलेरो डाला डाला गाड़ी का टायर है ये। इसमें न्यू टायर फिट करना है। देखिए किस तरीके से न्यू टायर हम फिट करते हैं। टायर का पहले बीट तोड़ेंगे। एक तरफ का टूट गया है, अब दूसरा तरफ का बीट तोड़ेंगे। दोनों तरफ का बीट टूट गया। तो लीवर से टायर को खोलेंगे, बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। धीरे धीरे करके लीवर से खोलेंगे। अब ऊपर वाला खुल गया है। अब इसमें से ट्यूब निकालेंगे। ट्यूब निकल गया है। अब लीवर से फंसा के टायर को बाहर निकालेंगे। लीवर से फंसा के बिल्कुल आसानी से निकालेंगे। जेके का न्यू टायर है। टायर का साइज है 715। न्यू टायर है। चलिए फिट करते हैं। पहले ट्यूब को निकालेंगे, टायर को फिट करेंगे हैमर से। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे हैमर से। अब ट्यूब को लगाएंगे। पहले ट्यूब को लगाएंगे, बिल्कुल आसानी से लगाएंगे। बिल्कुल आसानी से लगाएंगे ट्यूब। ट्यूब बैठ गया है। लीवर से टायर को बैठाएंगे, बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। धीरे धीरे करके टायर को बैठाएंगे। बिल्कुल आसान है बैठाना। और हैमर से धीरे धीरे करके ठोकेंगे। टायर फिट हो गया है। चलिए टायर में हम हवा डालेंगे। इसमें 100 पॉइंट प्रेशर डालेंगे। अब बताइए मैं वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।